हेलो प्यारे बच्चों। ओ नो, यहाँ पर देखो कितने बड़े बॉक्स है। यहाँ पर देखो दूसरा वाला बॉक्स। यहाँ पर देखो इस बॉक्स में कितने सारे टॉय निकले हैं। ओ नो, यहाँ पर देखो क्या है। वाह, चलो इस बॉक्स में हम सारे टॉय कलेक्ट करेंगे। तो एक कार है। वाह, चलो इसे बॉक्स में रखते हैं। और देखो क्या है। वाह, ये तो एक बहुत बड़ा ट्रक है। और देखो इसके अंदर तो जानवर भी हैं। और देखो इस ट्रक में कितने सारे पहिए लगे हुए हैं। देखो इस ट्रक में लाइट भी लगे हुए हैं। चलो इसे यहाँ रखते हैं बॉक्स के अंदर। ओ नो, यहाँ पर क्या है। वाह, ये तो एक क्रेजी कार है येलो कलर का। ओ नो, ये देखो इसके अंदर कितने सारे लाइटें हैं। वाह, मिरर भी ब्लैक ब्लैक। वाह, और ये देखो यहाँ पर क्या है। वाह, ये देखो कितना प्यारा जिसपी। ओ नो, इसके अंदर देखो कितने प्यारे प्यारे पहिए हैं। वाह, और देखो इस जिसपी पे चढ़ने वाला सीढ़ी भी इसके अंदर बने। और देखो इसका बकेट भी है। चलो इसे यहाँ पर रखते हैं। चलो और दूसरा वाला टॉय देखते हैं। और ये देखो यहाँ पर फट्टा ट्रॉली। वाह, ये देखो इसका ट्रॉली। और देखो यहाँ पर फटफट ट्रैक्टर। ओ नो, ये देखो इसके अंदर कितने सारे धुआं फेंकने वाले हैं ट्रैक्टर के अंदर से, फटफट ट्रॉली के अंदर से। वाह, चलो इसे यहाँ पर रखेंगे बच्चों। ये देखो इधर से कितने बड़े बड़े इसके अंदर टायर हैं। ये तो बहुत प्यारा न्यू व्हीकल्स है फटफट ट्रॉली का। वाह, चलो इसका ट्रॉली को यहाँ पर रखेंगे। और इस फटफट ट्रैक्टर को यहाँ रखेंगे। और ये देखो क्या है। वाह, ये तो एक क्रेजी कार है। वाह, ग्रीन कलर का क्रेजी कार। नाइस, देखो इसका गाड़ी नंबर भी लगा है। वाह, चलो इसे जिसपी के ऊपर रखते हैं। और ये देखो क्या है। वाह, मॉन्स्टर थार। ओ नो, ये देखो इसके अंदर कितने बड़े बड़े टायर हैं। और देखो यहाँ पर दो दो सीट इसका हैंडल देखो चलाने के लिए। और देखो इसके अंदर 5 पहिए हैं। वाह, यहाँ पर देखो इसके लाइटें भी लगे हुए हैं। ये तो बहुत प्यारा व्हीकल्स है। और ये देखो यहाँ पर क्या है। वाह, डंपर ट्रक बच्चों। वाह, नाइस, कितना प्यारा डंपर ट्रक है। देखो इसका ड्राइवर सीट। और देखो यहाँ पर पीछे कितने प्यारे इसके टायर हैं। वाह, यहाँ पर देखो स्टार भी बने हुए हैं। इधर भी स्टार बने हुए हैं। वाह, सुपर डंपर 7 ट्रक इसका नाम है। तो देखो इस ट्रक का नंबर भी है। वाह, चलो चलो आगे देखा जाए। और ये देखो क्या है। वाह, ये देखो छोटा वाला जिसपी भी है। वाह, ये देखो वेरी गुड। इससे तो हम लोग मट्टी खुदाई करने वाला जिसपी है। देखो इसका इंजन इधर है। चलो इसे यहाँ पर रखते हैं। चलो चलो आगे देखा जाए। वाह, ये देखो क्या पर यहाँ पर है हेलीकॉप्टर बच्चों। वाह, ये देखो इसका हेलीकॉप्टर का कितना प्यारा पंख है। वाह, और देखो यहाँ पर पीछे छोटे वाला पंख लगा हुआ है। देखो इसके अंदर पहिए भी हैं। वाह, ओ नो, चलो इसे यहाँ पर रखते हैं। बहुत प्यारा सा हेलीकॉप्टर है ये वाला। और देखो कि यहाँ पर एक छोटा वाला हेलीकॉप्टर, वो तो आर्मी वाला हेलीकॉप्टर है। देखो कितना प्यारा ग्रीन कलर का हेलीकॉप्टर है। देखो इसके दोनों तरफ लाइटें भी हैं। और देखो इसके पहिए कितने छोटे छोटे हैं। वाह, चलो चलो आगे देखा जाए। और ये देखो क्या है, मॉन्स्टर थार का ये तो हथियार यानी तोप है। वाह, वेरी गुड। चलो चलो इसे भी हम रखते हैं बॉक्स के अंदर। सारे टॉय के बच्चों हम लोग कलेक्ट करेंगे। और ये देखो क्या है। वाह, यहाँ पर एक पैरेट है, इसे भी रखते हैं। और ये देखो यहाँ पर एक ट्रेन है। वाह, बेंटेन ट्रेन। और देखो ये अंदर छोटे छोटे पहिए लगे हैं इसके भी अंदर। वाह, ये तो इलेक्ट्रॉनिक है। चलो चलो आगे देखा जाए क्या है। वाह, यहाँ पर देखो मोटू जी हैं। वाह, मोटू जी को तो आँखियाँ नहीं है। वाह, यहाँ पर देखो पतलू जी भी हैं। वाह, चलो इन्हें भी रखते हैं। और ये देखो यहाँ पर छोटी सी गाय भी है। और यहाँ पर देखो ये सारे बच्चे लोग तो अभी तक खेल रहे हैं। चलो चलो इन्हें भी बॉक्स के अंदर रखते हैं। ये लोग तो अपने सारे टॉय से बहुत खेले हैं आज। वाह, और ये देखो बच्चों यहाँ पर कितना प्यारा छोटा सा घर है। चलो चलो इसे भी बॉक्स के अंदर रखते हैं। और यहाँ पर देखो, यहाँ पर एक और खिलौना है। सब लोग बच्चों का खिलौना है तो। वाह, चलो इसे भी रखते हैं। और ये देखो यहाँ पर क्या है, एरोप्लेन बच्चों। वाह, चलो चलो इसे भी रखते हैं बॉक्स के अंदर। अब चलो बॉक्स को कर देते हैं बंद। वाह, अब इसे करते हैं बंद करके इस पर टेप लगा देते हैं। वाह, चलो अभी इस छोटे वाले बॉक्स के अंदर सारे टॉय को कलेक्ट करते हैं, बाकी टॉय को। वाह, ओ नो, यहाँ पर देखो कितना बड़ा छोटा वाला भी बॉक्स है। और देखो बच्चों यहाँ पर कितना बड़ा ट्रक। ओ नो, इस ट्रक के अंदर देखो छोटे छोटे व्हीकल्स लोडिंग है। और देखो यहाँ पर छोटा वाला जिसपी कंस्ट्रक्शन वाला। चलो चलो इन्हें भी रखते हैं सारे लोग को। और यहाँ पर देखो एक प्यारा सा बच्चा है, बेबी। ये देखो टकला बेबी। चलो चलो इसके चेयर के साथ इसे बॉक्स के अंदर बंद कर देते हैं। वाह, और देखो इसका हथियार तो यहाँ पर है। देखो यहाँ पर एक घोड़ा है।
ओ नो, यहाँ पर देखो इस छत का है, चलो इसे भी रख देते हैं। और यहाँ पर इस बच्ची को भी रख देते हैं। वाह, अभी तो कि अपने घर के ऊपर बैठकर खेल रही है। वाह, और यहाँ पर देखो इसके बेबी का गन है। चलो चलो, अभी इस वाले बॉस को भी करते हैं बंद। वाह, और देखो इस घर को हम यहाँ पर रखते हैं।